क्या आप भी एक नेचुरल कंडीशनर की तलाश में हैं और जो ज़्यादा टाइम भी ना ले तो ये वीडियो आपके लिए है जी। तो अस्सलाम वालेकुम, इट्स मी मीशू। आज मैं बहुत ही इजी और झटपट बनने वाला नेचुरल कंडीशनर बता रही हूँ। करना क्या है, जो भी आप शैम्पू यूज़ करते हैं वो आप एक कंटेनर में ले लीजिए और जितना भी आप यूज़ करते हैं जब भी एप्लीकेशन करनी हो तो आप उतना ले लीजिए और उसमें ऐड कर लीजिए हनी। और हनी को ऐड करके अच्छे से आपने कर लेना है मिक्स, और मिक्स करने के बाद आपने इसको अप्लाई करना है लाइक शैम्पू। और इसको वॉश करने के बाद देखिएगा कि आपका स्कैल्प कितना हेल्दी है, आपके हेयर में कितनी अच्छी ग्रोथ बूस्ट हो रही है और साथ ही साथ आपके जो हेयर है वो कितने अच्छे नरिश और स्मूथ हो गए हैं एक ही एप्लीकेशन के बाद। और ज़्यादा टाइम भी नहीं लेता। तो उम्मीद है जी आज की वीडियो ये आपके लिए यूज़फुल होगी। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में।